हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कि अपनी आप टाइपिंग स्पीड किस तरीके से बढ़ा सकते हैं और टाइपिंग प्रैक्टिस आप किस सॉफ्टवेयर पे कर सकते हैं। तो आप जैसे देख सकते हैं, ये मैंने एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड किया है। इसका नाम है शोरमा टाइपिंग एक्सपर्ट। तो इसमें आप हिंदी और इंग्लिश दोनों में आप टाइपिंग कर सकते हैं। इसके अंदर बेसिक से एडवांस तक आप हर तरह की टाइपिंग कर सकते हैं। तो इसमें देखते हैं कि किस तरीके से ये सॉफ्टवेयर है। तो जैसे फर्स्ट में इसके अंदर ASDF करके कीज़ है। और फिर जैसे बहुत आप बिगनर लेवल पे हैं तो आपकी जो हैंड की स्टेप्स हैं उसको सही करने के लिए ये बता रखा है। और देख लेते हैं इसके अंदर सेकंड चैप्टर्स के बारे में। तो बाहर से ये कुछ इस तरीके से दिखता है। आपको कुछ नहीं करना है, गूगल पे जाके टाइप करना है शोरमा टाइपिंग। और फर्स्ट लिंक पे जाके इसमें फ्री डाउनलोड्स पे क्लिक करना है, तो ये डाउनलोड हो जाएगा। तो जिसके अंदर आप जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल मिनट्स, जैसे आप कम से कम 1 मिनट का स्लॉट आप से आप टाइपिंग स्टार्ट कर सकते हैं। और जैसे किसी की प्रैक्टिस है तो वो टाइप कर सकता है। जैसे इस तरीके से आप टाइप कर सकते हैं IT वॉज। तो इसमें जैसे जैसे आप टाइप करते जाएंगे, जैसे मैं यहाँ मिस्टेक कर देता हूँ, जैसे मैंने यू कर दिया है द की जगह, तो इसके अंदर वापस आप इसे सही नहीं कर सकते एक बार। तो ये एक सॉफ्टवेयर है जिससे आप टाइपिंग की प्रैक्टिस कर सकते हैं। और किस तरीके से, अगर आप जानना चाहते हैं किस तरीके से आप टाइपिंग स्पीड बढ़ा सकते हैं, तो आप कमेंट कर दीजिएगा। मैं आपको इन डेप्थ वीडियो बना के बताऊंगा कि आप अपनी टाइपिंग स्पीड किस तरीके से बढ़ा सकते हैं। पहले मेरी स्पीड भी 5-6 थी। अब मैं 35 to 40 तक इजीली टाइप कर लेता हूँ WPM। तो अगर आप जानना चाहते हैं तो आप कमेंट ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।